हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में हुआ दर्दनाक हादसा। यात्रियों से भरी हुई बस पर गिरा पहाड़ का टुकड़ा, 18 लोगों की मौत, कई घायल। कफ सिरप से मरने वालों का आंकड़ा हुआ 24। मध्य प्रदेश में 21 और राजस्थान में 3 बच्चों की मौत। केंद्र सरकार के आदेश के बाद एक्शन में प्रशासन। दिल्ली एनसीआर में बारिश का ब्रेक। गुरुग्राम में दिल्ली जयपुर हाईवे पर लगा कई किलोमीटर लंबा जाम, घंटों जाम में फंसे रहे लोग।